अरे वाह, कितनी मस्त गाड़ी है। अरे बाप रे, मेरा चाबी तो अंदर ही छूट गया। मैं लॉक कैसे खोलूंगा? एक काम करता हूँ, लॉक खोलने वाले को बुला लेता हूँ। हाँ भाई, कौन से घर का लॉक खोलना है? अरे इसी का खोलना है भाई। चल ठीक है, अभी खोल के देता हूँ। ये ले, खोल दिया। अबे तूने ये टेम्पर्ड ग्लास से कैसे खोल दिया? अरे सबके अंदर कुछ न कुछ कला होती है। चल तू जल्दी से पेमेंट कर। आखिर इसने टेम्पर्ड ग्लास से कैसे खोल दिया? लगता है मुझे भी इसका कला सीखना पड़ेगा। अरे ये तो खुल ही नहीं रहा। लगता है मुझे फिर से उसको बुलाना पड़ेगा। अरे भाई, ये फिर से लग गया। इसे दोबारा खोलना पड़ेगा। चल ठीक है, मैं अभी आता हूँ। भाई मैं आ गया। हाँ ठीक है, जल्दी से खोल। ये ले, फिर से खोल दिया। अब जल्दी से पेमेंट कर दे। हाँ ये ले, कर दिया। अब की बार तो इस लॉक को खोल के ही रहूंगा। अरे बाप रे, ये तो फिर से नहीं खुल रहा। मैं अंदर कैसे जाऊंगा?